तो प्लीज़ शेयर करो। हम तो चाहते हैं हमारी कम्युनिटी बढ़े इधर की। हिमाचल में तो बहुत कम है। और भैया जो बाइक भगाते हैं मज़ा आता है, मैंने खुद देखा है। My God, my dear vlogger Rahul, nice to meet you. थैंक यू बेटा, थैंक यू। बस बढ़िया, आप बताओ। सो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। माय नेम इज़ राहुल एंड यू आर वाचिंग द वाइट राइडर। सो गाइस, आज का ये ब्लॉग बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं अपनी वाइटी का टायर चेंज करवाने जा रहा हूँ। और जो मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करता है उन सभी को पता होगा कि मैं अपनी बाइक को वाइटी नाम से बुलाता हूँ। और ये ब्लॉग मैं शूट कर रहा हूँ मंदिर से, तो भगवान रक्षा करे। तो चलो चलते हैं। तो गाइस, निखिल तो आ चुका है, तो चलो चलते हैं सीधा अपोलो के शोरूम। चलें। ये जो मेरा टायर है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। इस पे राइड करना अनसेफ सा हो जाता है। करो बड़का, करो, दोनों करो एक साथ। ये ठीक है। चलो मिलते हैं फिर। ओके। शोरूम भाभी, इसके ऊपर तो जो रेट है वो है 8999। सेक्सी है टायर। बर्नआउट मार के आते हैं क्या? गुरुकुल पेट्रोल पंप के रास्ते होगा रास्ता नीचे को। बहुत सही। कैसे बनाते हैं वीडियो पूरी? तूने क्या बनाया हुए? पर पीछे है कौन प्लास्टिक मार के अड़के भरे हुए। तो तू की जगह खड़ो, देख बोला कुत्ती पूरा बनाना था। पूरा बनाना था, ठीक है। माज पूरा तो बनाया नहीं तुमने। तो दिख तू कुत्ती घुमा दिख। वो तो मैं खुद ही घुमा रहा हूँ। खुद कैसे घुमा रहा हूँ? जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। भैया डाल दो टायर। डाल लो बड़का फिर टायर। अंदर नहीं है। अभी तेरे को फोटो डालूं मैं? माइक नहीं बंद है। नहीं है रो। ट्रिप मार दे। ठीक है, रख देते टायर। तो गाइस, फाइनली H1 इंस्टॉल होने जा रहा है। अभी इसको फिट करते हैं, मतलब बाइक में इंस्टॉल करते हैं टायर। बर्नआउट मारे। नहीं इसके मार दे थोड़ा। नहीं बाकी तेरी मर्जी आ गई। थोड़ा जाएंगे जरा शक तो कर चक्कर। ठीक। ओह, कैसे भटका? बढ़िया चल गया नहीं? हाँ ऑन है। केड़ा पॉइंट है? वो पोलो ही। तो गाइस, फाइनली भाई टी में अपोलो H1 डल चुका है। इससे पहले इसमें 130 साइज का टायर था और ये अपोलो H1 150 साइज का है। तो अभी आपको थोड़ा सा रिव्यू दिखाते हैं टायर का। तो प्लीज़ यार, आप सभी मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि वाईटी कैसी लग रही है। जो बैक टायर है वो अपोलो अल्फ़ा H1 है और फ्रंट जो है वो MRF है, तो कुछ फील उतना नहीं, मतलब ठस्सी सी फील आ रही है। नहीं बस स्टैंड में, हाँ डांग वाली नीचे तक। हाँ मेरे को ले चलो।
जाएगा रे तू। चल ठीक है, रख ख्याल ना। चाचो ज्यादा ही काली थी। सो गाइज इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द व्हाइट राइडर चैनल।